ये रोड है ना, कल जो हम लोग नॉर्मल आते थे। हाँ सर, यहाँ दुकान था, दुकान उसका डूब गया पूरा, गाड़ी बंद हो गया वाला। इधर लगता घर भी गिर गया, सब बिजली बंद हो गया। चलाए तो फुल देख रहे हैं सर, उधर से पानी आ रहा है, इससे पानी लेके जा रहा है। घर में घुसा पानी, और काफी लंबा है रे ये, आगे तक है। दो सारी है, नहीं आना रंजीत इधर, नहीं सर नहीं आए, डायरेक्ट उधर से उधर ही निकल गई है, दांडी रोड से। दांडी का समुंदर ही बना हुआ है सर। दांडी का सबसे बुरी हालत जानवरों की। अब देखिए कहाँ बैठेगा जानवर। गाय का निकालो पीछे। मैं वही तो कह रहा हूँ सर, सबसे बुरी हालत तो जानवरों की है। क्या करेगा, इनका पैर सब चमड़ी हुई हो गया, पैर भी सड़ जाएंगे सारे। ओह माय गॉड, नीचे फ्लोर, नीचे के तो दुकान पे